अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक है, खैरियत है। आज हमारे पास ये गाड़ी आई है माशाल्लाह, और इसका हम खोलने लगे हैं इंजन। ये मित्सुबिशी पजारो है, और इसका सीन ये है, जब ये स्टार्ट होती है तो इसके इंजन में से आवाज़ आती है टक टक की। तो अभी हम इसका इंजन के अंदर इशू है, हम इंजन ओपन करेंगे, फिर आपको नेक्स्ट प्रोसीजर दिखाएंगे कि इसमें क्या मसला है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।